क्या हाल है मेरे भाइयों के भाई। स्वागत है आपका मेरे चैनल में। 2023 की पहली प्रॉपर वीडियो है। इससे पहले मैंने एक वीडियो घेर दी थी बस वैसे ही। तो भाई हम बात करते हैं गोवो 900 की। तो भाई इसका अभी तक क्या परफॉर्मेंस रही है, तो हम इस वीडियो में सबसे यही बात करेंगे बस। तो भाई सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इसकी लाइट से। ये मेरे हिसाब से काफ़ी कस्टमर्स को दिक्कत आ रही है इस चीज़ की। दिख रहा होगा आपको, ये सिर्फ ये लाइट दिख रही है आपको ब्लिंक होते हुए। इस साइड की ठीक है, नहीं इस साइड की भी बस हिलने लगी है लाइट। तो भाई आप देख सकते हैं ये हिसाब किताब है। और अभी ये अब दिखाते हैं आपको। ये हमने लिया कब था? 11 अक्टूबर। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी। भाई चौथा महीना लग गया इसको। और कोई चीज़ अगर 3 महीने तक चल जाए ना ढंग से तो बहुत बढ़िया चलती है। तो भाई लाइट वाइट को तो मैं चलो समझता हूँ कि हाँ भाई ठीक है, इतना चल जाता है। अरे मैं राकेश भाई को देख रहा था। तो भाई सबसे मेरे को एक कंप्लेंट लगती है इन स्पीकरों से। मेरे को सिर्फ एक कंप्लेंट है भाई, इसकी फुल बेस करके नहीं सुन पाओगे तो कोई भी। अब एक एक्सपीरियंस देता हूँ तुम्हें। ये नॉर्मल वीडियो देखोगे तो भाई बड़ा मज़ा आएगा। ये देखो अभी आवाज़ मैंने बंद कर रखी है। तो ये वाली फोटो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। इसमें तो कैसे किधर कई लोग कह रहे फोटोशॉप कर रखा फोटो को लग। हाँ, मैंने भी कहा था भाई फोटोशॉप कर रखा है। चलो हाँ भाई देखो, ये नॉर्मल वीडियोस में भी देखने में फुल मज़ा आता है, ठीक है। और अभी कोई मूवी का ट्रेलर देख लेते हैं एक बार लगे। अरे भाई ये मोनू हलवाई और गौलभ भाई। भाई राउंड टू हेल की वीडियोस नहीं यार, कॉपीराइट तो मारते हैं। ऐसे मारते नहीं है लेकिन फिर भी बताओ भाई कैसे पता लगाएं शिलाजीत प्योर है कि नहीं। ये अंकल जी खा के बताएंगे। सर ऑर्डर लाए हैं। हाँ ठीक है। तो भाई इस तरह का आपको एक्सपीरियंस मिलेगा। मैं अभी साउंड फुल नहीं कर रहा, अभी गाने बजाते हुए फुल नहीं करूँगा, लेकिन 10-15 तक मैं आपको बता दूंगा क्या धमाल धमाल है भाई। धमाल मतलब आग लगा देता है ये स्पीकर। भाई इसकी आवाज़ ऐसी है, आपको पसंद आना है, पड़ोसियों को प्यार हो जाता भाई। पहला गाना हमने चलाया था एक दो एक आवाज़ पे, ठीक है। अब इसकी आवाज़ मैंने कर दिया 10। भाई 10 पे तो ये ऐसा हो जाता है कि बस इससे ऊपर नहीं हो पाएगा। अब देखो मैं गाना प्ले करूँगा बस। भाई इतनी गंदी बेस है ना, मतलब ऐसे धम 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 हो जाता है। मैं इतना मतलब क्या बोलूँ, मुझे पसंद है बेस, लेकिन कुछ ज़्यादा ही खतरनाक बेस है इन स्पीकरों की। पता नहीं आपको वीडियो में ना प्रॉपर पता नहीं लग रहा होगा, लेकिन जिन लोगों ने मेरी वीडियो देख के स्पीकर लिया ना उन सबको पता है। बहुत बहुत तेज, मतलब बहुत तेज बेस। और ऐसा भी नहीं कि मतलब बेस होके यूं हो रहा हूँ कि हाँ भाई मतलब आवाज़ दब रही है वो ये। भाई प्रॉपर एकदम बैलेंस्ड होके फुल बूम बाम चल रही है। अब एक गाना और प्ले करते हैं, ठीक है। नहीं भाई, अब अगर थोड़ी देर बस सिर्फ मैंने 2-3 सेकंड और चला दिया ना इसको 15 से ऊपर करके, चाहे तो मेरे ऊपर वाले पड़ोसी का फ़ोन आ जाएगा, चाहे तो नीचे वाले का, कि जॉनी भाई अभी मत चलाओ, अभी हम सो रहे हैं। तो भाई ये था। देखो भाई कुछ भी कहो, गोवा ने मतलब अपनी साउंड पे तो बहुत अच्छा काम कर रहा है। ईयरफोन में बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता इनके।
चाहे सस्ते वाले हों चाहे महंगे वाले हों भाई, वो तो बहुत ही बकवास हैं। तो आप उसको छोड़िए, इनके जो साउंड बार है 610, 620, 900 और 920, भाई बड़ी मतलब डेंजर चीज़ है, डेंजर। तो अपनी 2023 की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। और भाई मैंने जैसे अभी सोच रहा हूँ कि हर रोज़ एक नई वीडियो डाली जाए, तो करते हैं भाई ये चैलेंज को भी स्टार्ट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और भाई एक सरप्राइज और है, चीपेस्ट आईफोन ऑर्डर कर रखा है, 3-4 दिन में आएगा। तो उसके लिए भी आप वीडियो देखनी है तो सब्सक्राइब कर देना अपने भाई के चैनल को। चलो बाय।